الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين ناظرین کرام اللہ رب العالمین کا احسان ہے کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں دینی مجلس قائم کرنے کی توفیق عنایت فرمایا اور اس آیت مبارکہ کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے ہمیں یہ حکم دے رہا ہے کہ یہاں پر اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو علمی اور دینی مذاکرہ کرنے کا حکم دیا ہے. اس کے فوائد یہ ہیں کہ انسان کے سامنے سے اندھیرا چھڑ جاتا ہے دینی مجلسیں منعقد کرنے سے, دینی مجالس قائم کرنے سے, اور ہدایت کی روشنی صاف نظر آ جاتی ہے. اور مومن کو اس طرح کے مذاکرات کی مسلسل تاکید کی گئی ہے کہ ایمان کو تازہ کرنے کے لیے, اپنے ایمان کو بڑھانے کے لیے ایسے مجالسوں کی جانب رخ کرنی ہے. اور سامعین کرام, جو آج کے اجلاس کو منعقد کرنے کا سبب, تو یہ پروگرام کی تفصیل میں جو آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں کہ مدرسہ دارالہدا سے طلبہ اور طالبات کے لیے گلدستہ اسلام مکمل کتاب حفظ کرنے کا ایک مسابقہ رکھا گیا تھا, جس میں کل 7 یا 6 مضامین پائے جاتے ہیں, شامل ہیں جو حفظ قرآن آدھا پارا اور ناظر قرآن ایک پارا اور احادیث 50 احادیث مع ترجمے کے ساتھ اور 25 قرآنی دعائیں اور 50 روزمرہ کی دعائیں اور عقیدے کے متعلق 60 سوالات و جوابات اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر 250 سوالات و جوابات اور متفرقات جیسے غزوات ہیں, اسلامی آداب ہیں, اور یہ جو ہے اس طریقے سے اس کتاب کے اندر جو ہے کچھ متفرقات پائے گئے تھے. تو جس کے اختتام یعنی جو ہے گلدستہ اسلام کا جو وقت ختم ہونے کے بعد 40 دن کا جو وقت رکھا گیا تھا, اب اس ایگزام ختم ہونے کے بعد, ایگزام کے بعد ہم نے جس کا اختتامی پروگرام بمقام مسجد ابراہیم چاروا وارڈ محبوب نگر نٹور روڈ تکل کوٹا منعقد کیا گیا ہے بتاریخ 17/12/2020 بروز جمعرات صبح 10 بجے تا ظہر تک. تو سامعین اکرام, آپ اطمینان رکھیے کہ آج کی عظیم الشان اجلاس اپنی جلوہ سامانیوں کے ساتھ کامیابی کی راہ طے کرے گی انشاءاللہ تعالی, اس لیے کہ کرنے والوں میں بھی اخلاص اور سامعین میں بھی ہماتن گوشہ نظر آ رہے ہیں. آج کی جو اجلاس کی صدارت ایک عظیم شخصیت کے سر باندھا گیا ہے, وہ ہیں فضیلت الشیخ امین عمری مدنی حفظہ اللہ تعالی. انشاءاللہ تعالی وہ ابھی جو ہے ہمارے درمیان میں تشریف لانے والے ہیں. استقبال اقبالیہ پیش کرنے کے لیے شیخ عبد الرحمن حمایتی جامعی کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ جو ہے استقبالیہ پیش کیجیے. اس حقیقت سے کسی کو انکار نہیں ہے کہ علم ہر چیز کا چشمہ ہے. قوم کی ترقی کا راز علم ہے. علم ہی کی طاقت سے یہ گدا شاہ بن سکتا ہے. معرفت الہی بھی علم ہی میں مضمر ہے. اسی لیے اقبال کو کہنا پڑا, تعلیم سے آتی ہے اقوام میں بیداری. تعلیم سے آتی ہے اقوام میں بیداری ہے, ہے علم کے پنجے میں شمشیر جہانداری. مگر جہاں پر علم ہو مگر تربیت نہ ہو تو علم انسان کے لیے منفعت کے جگہ مضبر بن جاتا ہے. انسان کی تربیت کے تمام پہلو دینی علوم میں موجود ہیں. کتاب و سنت اور سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں بچوں کو سینچا جائے تو معلومات کے انبار کے ساتھ ساتھ اخلاق سے بھی آراستہ ہوتے ہیں. حضرین اکرم, غرض دینی علوم سے آراستہ بچہ پیکر اخلاق ہوتے ہیں. اسی بات کو مد رکھتے ہوئے اسی مسجد میں بچوں کو گلدستہ اسلام جو کہ مختصر
اسلامی تعلیمات پر مشتمل ہے اس کا غور چلایا گیا جس کا نتیجہ خیر آج کا یہ اجلاس شاہد ہے۔ اجلاس کی مناسبت سے صدارت کے لیے جس شخصیت کو مدعو کیا گیا وہ استاد محترم فضیلۃ الشیخ حافظ امین عمر مدنی حافظہ اللہ استاد جامعہ محمدیہ عربیہ رائے درگ ہیں۔ آپ آئیں تو بہاروں نے لٹائی خوشبو، آپ آئیں تو بہاروں نے لٹائی خوشبو، پھول تو پھول تھے کانٹوں سے بھی آئی خوشبو۔ اس اجلاس میں استاد محترم کا پرتپاک استقبال کرتا ہوں، اہلاً و سہلاً مرحبا بکم۔ اسی طرح اس بزم سعید کے خصوصی مقرر فضیلۃ الشیخ ذبیع اللہ جامعی حافظہ اللہ اور عبد الصمد جامعی حمایتی حافظہ اللہ اور عطا رحمان جامعی حافظہ اللہ کا استقبال کرتا ہوں، اور ساتھ ساتھ تمام حاضرین کا استقبال کرتا ہوں۔ اللہ رب العالمین ہمارے آنے کو قبول فرمائے اور ہمارے بیٹھنے کو قبول فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، اب تک آپ نے اس پروگرام کو منعقد کرنے کا مقصد اور اس کی کیا وجوہات ہیں اور کیا کیا جو ہے بچوں کو تعلیم دی گئی ہے تو اس پر جو ہے آپ نے سماعت فرما رہے تھے، تو ہم نے بچوں کے درمیان میں گلدستہ اسلام کو بچوں کے لیے جو ہے مسابقے کے طور پر جو رکھا تھا، اسی کتاب سے بچوں کو جو ہے آپ کے سامنے علمی مظاہرہ دکھانے کے لیے جو ہے اسی کتاب سے منتخب جو ہے چیزوں کو دیا گئے ہیں کہ کئی بچے جو ہے اس کتاب سے بہت ساری چیزوں کو یاد کر کے علمی میدان میں آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ان میں سے اس بزم کا آغاز کرنے کے لیے سب سے پہلے میں مدرسہ دارالہدیٰ کے طالب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آ کر کے جو ہے اپنے قرآن مجید کی تلاوت جو ہے فرمائے اور اس بزم کا آغاز فرمائے۔ اور اس بزم کا آغاز کرنے کے لیے سب سے پہلے میں حبیب الرحمن کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آ کر کے جو ہے قرآت کو پیش کرے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر وأما بنعمة ربك فحدث۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ صدر اجلاس، معزز علماء کرام اور سامعین کرام، میں آپ کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں اور بیٹوں کے نام سنانے جا رہی ہوں، بغور سنیں۔ نمبر بیٹیوں کے نام، نمبر ایک زینب رضی اللہ عنہا، نمبر دو رقیہ رضی اللہ عنہا، نمبر تین ام کلثوم رضی اللہ عنہا، نمبر چار فاطمہ رضی اللہ عنہا۔ بیٹوں کے نام، نمبر ایک عبداللہ، نمبر دو قاسم، نمبر تین ابراہیم۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کے سامنے جو ہے اسلامی دنوں اور مہینوں کے نام پیش کرنے کے لیے عالیہ بنت جیلان کو دعوت دیتا ہوں، آ کر کے جو ہے آپ کے سامنے نام پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ احمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ صدر اجلاس، معزز علماء اکرام اور سامعین اکرام، آج اس جلسے میں میں اسلامی مہینوں کے نام اور اسلامی دنوں کے نام سنانے جا رہی ہوں۔ اسلامی مہینوں کے نام: محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاولی، جمادی الاخر، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذوالقعدہ، ذوالحجہ۔ اسلامی دنوں کے نام: یوم الجمعہ، یوم السبت، یوم الاحد، یوم الاثنین، یوم الثلاثاء، یوم الاربع، یوم الخمید۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر۔ اس کے بعد میں ازواج مطہرات کے نام پیش کرنے کے لیے حفصہ بنت شاشہ کو دعوت دیتا ہوں، وہ آ کر کے جو ہے
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسول كريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدر اجلاس معزز علماء اکرام اور سامعین اکرام آج میں آپ کے سامنے ازواج مطہرات کے نام سنانے جا رہی ہوں بغور سنیں نمبر ایک خدیجہ رضی اللہ عنہا نمبر دو سودا بنت زمعہ رضی اللہ عنہا نمبر تین عائشہ بنت ابوبکر رضی اللہ عنہا نمبر چار حفصہ بنت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہا نمبر پانچ زینب بنت خزیمہ حلالیہ رضی اللہ عنہا نمبر چھ ام سلمہ بنت ابی امیہ رضی اللہ عنہا نمبر سات زینب بنت جحش رضی اللہ عنہا نمبر آٹھ جویریہ بنت حارث رضی اللہ عنہا نمبر نو ام حبیبہ رملہ بنت ابی سفیان رضی اللہ عنہا نمبر دس صفیہ بنت حی ابن اقطب رضی اللہ عنہا نمبر گیارہ میمونہ بنت حارث رضی اللہ عنہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر محمد اللہ. اس کے بعد قرآنی دعائیں پیش کرنے کے لیے عبدالرزاق بنت اسماعیل صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ قرآنی دعائیں پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدر اجلاس معزز علماء اکرام اور مہمانان اعزام آج اس جلسے میں چند قرآنی دعائیں سنانے جا رہی ہوں بغور سنیں. علم میں زیادتی کے لیے دعا ربی زدنی علما. ماں باپ کے لیے دعا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. بیماری سے شفا یاب ہونے کے لیے ایوب علیہ السلام کی دعا مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. مصائب و مشکلات سے نجات حاصل کرنے کے لیے یونس علیہ السلام کی دعا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. گناہوں سے بخشش کے لیے آدم علیہ السلام کی دعا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اہل و عیال کے لیے ابراہیم علیہ السلام کی دعا رب اجعل لي مقيم الصلاه ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. والدین مومن اور خود کی مغفرت کے لیے ابراہیم علیہ السلام کی دعا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. کام میں آسانی پیدا کرنے اور بات میں اثر پیدا کرنے کے لیے موسیٰ علیہ السلام کی دعا رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. شیطان کے شر سے محفوظ رہنے کی دعا ربی اعوذ بک من حمزات الشیاطین واعوذ بک ربی ان یحضرون. قسم کرسی کی حالت میں موسیٰ علیہ السلام کی دعا ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. طلب اولاد کے لیے زکریا علیہ السلام کی دعا رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. نیک اولاد کے لیے دعا رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبۃ انک سمیع الدعاء. اہل و عیال کی طرف سے سکون کی دعا ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اللہ کی مدد چاہنے اور دشمنوں کے شر سے محفوظ رہنے کی دعا حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. شیطانوں کے شر سے بچنے کی اور ثابت قدم رہنے کی دعا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الكافرین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمد ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدر اجلاس معزز علماء اکرام اور مہمانان اعزام آج اس جلسے میں قرآن دس دعائیں سنانے جا رہا ہوں بغور سنیں. عمل کی قبولیت کے لیے ابراہیم علیہ السلام کی دعا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اللہ پر بھروسہ و توفیق کے لیے ابراہیم علیہ السلام کی دعا ربنا علیک توکلنا وعلیک نبنا وعلیک المصیر. عذاب جہنم سے بچنے کے لیے اولیاء اللہ کی دعا ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا.
مستقر و مقام ہم پریشانی اور غم میں اللہ کی مدد چاہنے کے لیے دعا انما اشکو بثی و حزنی الی اللہ کسی بھی کام کی کامیابی کے لیے یہ دعا کریں حسبنا اللہ و نعم الوکیل دنیا اور آخرت میں بھلائی کے لیے دعا ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة و حسنة و قنا عذاب النار ایمان پر استقامت کی دعا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب کسی بھی کام کی کامیابی کے لیے یہ دعا کریں حسبنا اللہ و نعم الوکیل ظالم قوم سے نجات پانے کے لیے دعا رب نجنی من القوم الظالمین آزمائش سے بچنے کے لیے دعا ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحمل علينا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته جزاك الله احسن الجزاء ایتھے جو ہے کیف بن خلیل صاحب جو آپ کے سامنے دس قرآنی دعائیں حفظ کر کے آپ کے سامنے جو ہے سنا رہے تھے اس کے بعد جو آپ کے سامنے ہمارے اس اجلاس کے لیے صدارت کی جو ہے جس کے سر باندھا گیا تھا وہ ہیں فضیلت الشیخ استاد محترم امین عمری مدنی حفظہ اللہ ہمارے درمیان میں جو ہے بہت دیر سے جو ہے منتظر تھے شیخ موصوف کا الحمدللہ ہم جو ہے ان کا استقبال کرتے ہیں وہ آ کر کے جو صدارت کی کرسی سنبھالے اس کے بعد ہم نے جو ہے اس مسابقے کے اندر آدھا پارہ حفظ بھی جو ہے رکھا گیا تھا اسی آدھے پارے سے میں دس سورتیں سنانے کے لیے احمد بن عبد القادر جیلان کو دعوت دیتا ہوں وہ آ کر کے قرآن کی دس سورتیں سنائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدر جلسة معزز علماء اکرام سامعین اکرام آج میں آپ کے سامنے دس سورتیں کی تلاوت کرنے جا رہا ہوں بغور سنیں سورة الشمس مکیہ بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما صباها أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فأقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها سورة الضحى مكية بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترسى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر
القهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث سورة الأنشراح مكية بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب سورة التين مكية بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين سورة الخدر مكية بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة الخدر وما أدراك ما ليلة الخدر ليلة الخدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر سورة الزلزال مكية بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره سورة العاديات مكية بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ذبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فعصرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يألم إذا بؤسر ما في الخبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير سورة القارية مكية بسم الله الرحمن الرحيم القارية ما القارية وما أدراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش المبسوس وتكون الجبال كالإحن المنفوس فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية سورة التكاثر مكية بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم
كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن عن يومئذ عن النعيم سورة الحمز مكية بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاك الله أحسن الجزاء اور اس کے بعد آپ کے سامنے اسماء حسنہ مکمل اللہ رب العالمین کے نام سنانے کے لیے حنا کوثر بنت شاشا ولی کو دعوت دیتا ہوں وہ آ کر کے اسماء حسنہ پیش کریں الوكيل كاساز نگهبان القوي زورآور المتين قوت والا الولی حمایت کرنے والا الحمید خوبیوں والا المحصی گننے والا المبدی پہلی بار پیدا کرنے والا المعید دوبارہ پیدا کرنے والا المحی زندہ رکھنے والا الممیت مارنے والا الحی زندہ القیوم سب کو تھامنے والا الواجد پانے والا الماجد عزت والا الواحد اکیلا الاحد اکتا الصمد بے نیاز القادر قدرت والا المقتدر مقدور والا المنتقم بدلہ لینے والا العفو معاف کرنے والا الرؤوف نرمی کرنے والا المالک الملک بادشاہی مالک ہے ذو الجلال والاکرام عزت اور بخشش والا المقصد بدلہ لینے والا العفو معاف کرنے والا الرؤوف نرمی کرنے والا المالک الملک بادشاہی مالک ہے بادشاہی مالک ہے ذو الجلال والاکرام عزت اور بخشش والا المقصد بدلہ انصاف کرنے والا الجامع اکٹھا کرنے والا الغنی بے پرواہ المغنی بے پرواہ کرنے والا المانی روکنے والا الضار نقصان پہنچانے والا النافع نفع پہنچانے والا النور روشن کرنے والا الہادی ہدایت دینے والا البدیع نئی طرح پیدا کرنے والا الباقی باقی رہنے والا الوارث سب کا وارث الرشید انہیں خرا بتانے والا اسب صبر کرنے والا السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ جزاک اللہ حسن الجزا حنا بنت شاشا ولی کو جو ہے شیخ ذبی اللہ جامعی اور شیخ رحمۃ اللہ کی جانب سے جو ہے تحفہ دیا گیا ہے انعام دیا گیا ہے وہ آ کر کے جو ہے اس نام کو لے کر کے اللہ رب العالمین نے ان کے جو ہے انعامات سے جو نواز رہے ہیں اللہ ان کی زندگی کے اندر ان کی کمائی کے اندر جو ہے برکتوں سے نوازے اس کے بعد میں جو اس مسابقے کے اندر 50 حدیثوں کا بھی جو ہے ایک مادہ تھا تو اس کی عوض میں جو ہے 50 حدیثیں اور ماں ترجمہ اور حوالے کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کرنے کے لیے فردوس دیتے ہیں محبوب پاشا کو جو ہے دعوت دیتا ہوں بات کر کے جو ہے آپ کے سامنے حدیثیں پیش کریں نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدر اجلاس سٹیج پر بیٹھے علماء اکرام اور سامعین اکرام آج میں آپ کے سامنے 50 حدیثیں بیان کرنے جا رہی ہوں بغور سنیں حدیث نمبر 1 الدین النصیحہ دین خیر خواہی کا نام ہے حوالہ بخاری مسلم
हदीस नंबर 2, इत्तकिल्लाह हैसुमा कुंता, तुम जहां कहीं रहो अल्लाह से डरते रहो, हवाला तिर्मिज़ी। हदीस नंबर 3, ला तहसदू, आपस में हसद ना करो, हवाला मुस्लिम। हदीस नंबर 4, मन ला यरहम ला यरहम, जो दूसरों पर रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाता, हवाला बुखारी मुस्लिम। हदीस नंबर 5, अल हयाउ शुबतु मिनल ईमान, हयादारी ईमान की एक शाख है, हवाला बुखारी मुस्लिम। हदीस नंबर 6, अतहरुल शत्रुल ईमान, पाकी नफ्स ईमान है, हवाला बुखारी मुस्लिम। हदीस नंबर 7, असलातुन नूर, नमाज नूर है, हवाला मुस्लिम। हदीस नंबर 8, इन्नमल अमालु बिन्नियात, आमाल का दारो मदार नियत पर है, हवाला मुस्लिम। हदीस नंबर 9, खौलिकिन्नैसा बिखुल्किन हसन, लोगों के साथ अच्छे अखलाक के साथ पेश आओ, हवाला बुखारी। हदीस नंबर 10, قل آمنت بالله ثم استقم, कहो कि मैं अल्लाह पर ईमान लाया फिर उस पर डट जाऊँ, हवाला तिर्मिज़ी। हदीस नंबर 11, अद्दुआ हुवल इबादा, दुआ इबादत है, हवाला मुस्लिम। हदीस नंबर 12, इदा सालता फसअलिल्लाह, जब मांगना हो तो अल्लाह से मांगो, हवाला तिर्मिज़ी। हदीस नंबर 13, मन गश्श फलैसा मिन्ना, जो धोखा दे वो हम में से नहीं, हवाला मुस्लिम। हदीस नंबर 14, कुल्लु मुस्किन हराम, हर नशावार चीज़ हराम है, हवाला मुस्लिम। हदीस नंबर 15, इहफ़ज़ुल्लाह यहफ़ज़का, अल्लाह के अहकाम की हिफाजत करो, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा, हवाला बुखारी मुस्लिम। हदीस नंबर 16, सम्मिल्लाह वकुल बियमीनिक, बिस्मिल्लाह कहो और दाएँ हाथ से खाओ, हवाला बुखारी मुस्लिम। हदीस नंबर 17, इहफ़ज़ लिसानका, अपनी ज़ुबान की हिफाज़त करो, हवाला इब्ने असाकिर। हदीस नंबर 18, मन अल्लाका तमीमतन फ़क़द शक, जिसने तावीज़ लटकाई उसने शिर्क किया, हवाला अहमद। हदीस नंबर 19, अलमुस्लिमो अकुल मुस्लिम, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, हवाला मुस्लिम। हदीस नंबर 20, अतियत शिरकुन, बदशगुनी शिरक है, हवाला अबू दाऊद तिर्मिज़ी। हदीस नंबर 21, लिकुल दाइन दवाउन, हर बीमारी के लिए इलाज है, हवाला मुस्लिम। हदीस नंबर 22, अफशु सलाम बैनकुम, आपस में सलाम आम करो, हवाला मुस्लिम। हदीस नंबर 23, कुल्लु बिदअतिन ज़लालह, हर बिदअत गुमराही है, हवाला मुस्लिम। हदीस नंबर 24, मैं नक़सद सदक़तुम मिन मालिन, सदक़ा व ख़ैरात से माल में कमी नहीं होती, हवाला अबू दाऊद। हदीस नंबर 25, मा तशब्बहा बिक़ौमी फ़हुवा मिन्हुम, जो किसी कौम की मुशाबियत इख्तियार करे वो उन्हीं में से है, हवाला तिर्मिज़ी। हदीस नंबर 26, इत्तकी दअवतल मज़लूम, मज़लूम की बदुआ से बचो, हवाला बुखारी मुस्लिम। हदीस नंबर 27, अलबिर्रु हुस्नुल खुलुक, नेकी अच्छे अखलाक का नाम है, हवाला मुस्लिम। हदीस नंबर 28, तहादो तहाबू, एक दूसरे को तोहफ़ा दो, इससे मोहब्बत पैदा होती है, हवाला अबू याली। हदीस नंबर 29, ला तसब्बू अस्हाबी, मेरे सहाबा को गाली ना दो, हवाला बुखारी मुस्लिम। हदीस नंबर 30, ला तगलब, गुस्सा ना करो, हवाला तिर्मिज़ी। हदीस नंबर 31, ला यदखुलुल जन्नता कुत्तातुन, चुगली खोर जन्नत में नहीं जाएगा, हवाला बुखारी मुस्लिम। हदीस नंबर 32, इसल्ली मुस्तगीरो अलल कबीर, छोटा बड़े को सलाम करे, हवाला मुस्लिम। हदीस नंबर 33, तअऊदु बिल्लाहि मिन अज़ाबिल क़ब्र, अज़ाब क़ब्र से अल्लाह की पनाह मांगो, हवाला बुखारी मुस्लिम। हदीस नंबर 34, ला तुआता लिमखलूक़िन फ़ी मासियतिल ख़ालिक, अल्लाह की नाफरमानी में किसी और की इताअत जायज़ नहीं, हवाला अहमद। हदीस नंबर 35, मन हलफ़ा बिग़ैरिल्लाहि फ़क़द अशरक, जिसने गैरुल्लाह की कसम खाई उसने शिर्क किया, हवाला अहमद। हदीस नंबर 36, सिबाबुल मुस्लिमी फुसूकुन व क़ितालुहु कुफ्रुन, मुसलमान को गाली देना गुनाह है और उसके साथ लड़ाई झगड़ा करना कुफ्र है, हवाला बुखारी मुस्लिम। हदीस नंबर 37, मा सतौ मुस्लिमा सतौल्लाह यौमुल क़ियामा, जो किसी मुसलमान के ऐब पर पर्दा डालेगा अल्लाह क़ियामत के दिन उसके ऐब पर पर्दा डालेगा, हवाला बुखारी मुस्लिम। हदीस नंबर 38, मिन हुस्न इस्लामिल मरई तर्कुहु मा ला यानी, ला यानी चीज़ों को छोड़
دینا اچھے مسلمان ہونے کی علامت ہے حوالہ ترمیزی حدیث نمبر 39 دع ما یریبک الی ما یریبک شک کو چھوڑو اور یقین پر عمل کرو حوالہ نسائی ترمیزی حدیث نمبر 40 المسلم موسلم المسلمون من لسانه ویہده مسلمان وہ ہے جس کی ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے حوالہ بخاری حدیث نمبر 41 میں لم یشکو الناس لم یشکو اللہ جو لوگوں کا شکریہ ادا نہیں ادا کرتا وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں ہو سکتا حوالہ ترمیزی حدیث نمبر 42 من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد جو کوئی ایسا عمل کرے جو ہمارے طریقے کے خلاف ہے وہ مردود ہے حوالہ مسلم حدیث نمبر 43 لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرے جو اپنے لیے کرتا ہے حوالہ بخاری مسلم حدیث نمبر 44 اذا شرب احدكم فلا يتنفس في العناء جب تم پیو تو برتن میں سانس نہ چھوڑو حوالہ بخاری حدیث نمبر 45 ان اللہ طیب لا يقبل الا طیبا یقینا اللہ تعالی پاک ہے اور پاکی چیز کو قبول کرتا ہے حوالہ مسلم حدیث نمبر 46 ما تواضع عبد الله الا رفعه الله جو بندہ اللہ کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے اللہ اسے عزت و بلندی عطا کرتا ہے حوالہ مسلم حدیث نمبر 48 من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين جس کے ساتھ اللہ خیر چاہتا ہے اللہ اسے دین کی سمجھ عطا کرتا ہے حوالہ بخاری مسلم حدیث نمبر 49 خيركم ما تعلم القرآن وعلمه تم میں سے سب سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے حوالہ ترمیزی حدیث نمبر 50 لا تشرک باللہ وقتلت وحرقت اللہ کے ساتھ شرک نہ کرو گرچہ کہ تمہیں قتل کر دیا جائے یا جلا دیا جائے حوالہ احمد اللہ تعالی ہم ان تمام حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پرخار راستے ہیں دشوار مرحلے ہیں یہ حوصلہ ہے اپنا پھر بھی ادھر چلے ہیں کس کو بتائے آخر سمجھے گا کون ان کو کس کو بتائے آخر سمجھے گا کون ان کو حق کے لیے ہمارے دل میں جو ولولے ہیں حق کے لیے ہمارے دل میں جو ولولے ہیں اے گردش زمانہ کیا ہم ڈرے تجھ سے اے گردش زمانہ کیا ہم ڈریں گے تجھ سے بچپن سے حادثوں کی آغوش میں پلے بچپن سے حادثوں کی آغوش میں پلے ہیں پرخار راستے ہیں دشوار مرحلے ہیں رب کریم ہم پر
चश्मे करम हो तेरी रब्बे करीम हम पर चश्मे करम हो तेरी फिर भी है तेरे बंदे गो हम बुरे भले हैं फिर भी है तेरे बंदे गो हम बुरे भले हैं यार रब ये आह जारी कुछ बेसबब नहीं यार रब ये आहुजारी कुछ बेसबब नहीं है तू खूब जानता है हम कितने दिल जले हैं तू खूब जानता है हम कितने दिल जले हैं पुरखार रास्ते हैं दुश्वार मरहले हैं पुरसान हाल उनका कोई नहीं जहां में पुरसान हाल उनका कोई नहीं जहां में मैदान जिंदगी से घबरा के जो टले हैं मैदान जिंदगी से घबरा के जो टले हैं हम्माद अहल हक का क्या अज़्म हौसला दुश्वार मरहले हैं वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह इसके बाद मैं दावा देता हूँ अकीका बिन्त इदरीस आपके सामने आए अम्बिया इकराम के नाम खुलफ़ाए राशिदीन और मशहूर मुहद्दिसीन के इकराम के नाम और किताबें जो है जिक्र करें السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدري جلاز معزز علماء كرام اور سامعانی کرام میں آج آپ کے سامنے انبیاء علیہ السلام کے نام عشر مبشرہ کے نام خلفائے راشدین اور ان کے مدت خلافات اور مشہور محدثین اور ان کے کتابیں سنانے جا رہی ہوں قرآن مجید میں 25 انبیاء علیہ السلام کے نام آئے آدم علیہ السلام ادریس علیہ السلام نوح علیہ السلام حود علیہ السلام صالح علیہ السلام لوط علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام یعقوب علیہ السلام
अय्यूब अलैहिस्सलाम, ज़ुल्किफ़्ल अलैहिस्सलाम, यूनुस अलैहिस्सलाम, हारून अलैहिस्सलाम, ज़करिया अलैहिस्सलाम, यहिया अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अशरे मुबशरा के नाम, वो दस सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम जिनको अल्लाह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया ही जन्नत में खुशखबरी दी, उन खुश नसीबों के नाम है। नंबर एक, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु। नंबर दो, उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु। नंबर तीन, उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु। नंबर चार, अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु। नंबर पाँच, साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु। नंबर छः, अबू उबैदा बिन जराह रज़ी अल्लाह अन्हु। नंबर सात, तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु। नंबर आठ, ज़ुबैर बिन अव्वाम रज़ी अल्लाह अन्हु। नंबर नौ, ज़ुबैर बिन अव्वाम रज़ी अल्लाह अन्हु। नंबर नौ, सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु। नंबर दस, अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु, खुल्फ़ाए राशिदीन और उनके मुद्दते खिलाफत। नंबर एक, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने 2 साल 3 महीने हुकूमत किए। नंबर दो, उस्मान बिन उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने 10 साल 6 महीने हुकूमत किए। नंबर तीन, उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु ने 11 साल 11 महीने हुकूमत किए। नंबर चार, अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु ने 4 साल 6 9 महीने हुकूमत किए। मशहूर मुहदिसिन और उनके किताबें, इमाम बुखारी ने सही बुखारी को लिखा, इमाम मुस्लिम ने सही मुस्लिम को लिखा, इमाम अबू दाऊद ने सुनन अबू दाऊद को लिखा, इमाम तिर्मिज़ी ने सुनन तिर्मिज़ी को लिखा, इमाम नसाई ने सुनन नसाई को लिखा, इमाम इब्ने माजा ने सुनन इब्ने माजा को लिखा, इमाम इब्ने हम्बल ने सुनन इब्ने हम्बल को लिखा, मुस्नद अहमद को लिखा, इमाम दारमी ने सुनन दारमी को लिखा, इमाम मालिक ने मौता इमाम मालिक को लिखा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हासिले इल्म हो
यहाँ तक आपने इल्मी मुज़ाहरा समाप्त फरमा रहे थे। हाज़रीन मजलिस अब आए वहाँ ले चलूँ जहाँ से आपको अपनी मंजिल खुद नज़र आए। आए तकरीर व खिताबत की दुनिया में इसके लिए सबसे पहले नाम जो हमारी फहरिस्त में है वो नौजवान ख़तीब फजलत शेख अब्दुल समद जामाई, वो आए अपने जो है तासुरात पेश करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन व अला आलिही व असहाबिही अजमईन। अम्मा बाद, فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحكيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات। محترم صدر صاحب و دیگر علماء اکرام، مہمان اعزام اور عزیز طلباء و طالبات، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ یہ جو مسابقہ رکھا گیا تھا 40 دنوں کا، اس مسابقے میں جو گلدستہ اسلام کے نام سے کتاب تھی اس شکل میں اس مسابقے کو رکھا گیا تھا، جس کے اندر عقیدہ، سیرۃ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، دعائیں اور تفسیر جیسی اہم موضوعات کے تعلق سے بچوں کو تیار کیا گیا تھا۔ جیسا کہ ہم نے اب تک علمی مظاہرہ بچوں کا دیکھا ہے، تو برادران اسلام، الحمدللہ اس پروگرام میں کل ہم نے دو نشستوں پر بچوں کے امتحان میں کوششیں اور ان کی کاوشوں کو دیکھا کہ بچوں نے تحریری امتحان اور تقریری امتحان دونوں امتحانیں بچوں نے دیا، ایک رائٹنگ اور اورل دو ایگزام بچوں نے دیا، اور ماشاءاللہ الحمدللہ بچوں نے کافی محنت کی، اور بچوں کے ساتھ ساتھ جو ان کے پیچھے اساتذہ ہیں ان کی بھی کافی محنت رہی ہے۔ برادران اسلام، یہی جو چھوٹے چھوٹے اسلامی کتابیں ہیں، ان کتابوں کے ذریعے سے آج ہمارے جو نونہار طلبہ ہیں، جو نونہار بچے ہیں ہمارے معاشرے کے، وہ طلبہ اس چھوٹے چھوٹے مسائل اور ان چھوٹی چھوٹی اسلامی تعلیمات کو سیکھ کر کے اپنے مستقبل میں اسی تعلیمات پر عمل کرنے کی کوشش بھی کریں گے۔ تو برادران اسلام، مختصر سے وقت کی بنا پر میں آپ تمام سے یہی گزارش کرتا ہوں کہ جہاں کہیں بھی اس طرح کے سمر کیمپس ہو یا مسابقی دور ہو، تو اپنے طلبہ کو اس میں شرکت کریں، تاکہ ہم اپنے بچوں کو آج ہی سے اسلامی تعلیمات کو پڑھنے اور اس پر عمل پیرا کرانے کی اشد ضرورت ہے آج کے اس ماحول میں۔ اور اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ اس لاک ڈاؤن کے وقت فضلت الشیخ یونس حمایتی حفظ اللہ نے جو قدم انہوں نے اٹھایا ہے، یہ اللہ کا بہت بڑا احسان و فضل ہے کہ انہوں نے اس قدم کو اور اس بچوں کے مستقبل کے تربیت کے لیے ایک بہت بڑا قدم اٹھایا، اور کافی محنت کی، اور بچوں کی ہمت افزائی کی، اور بچوں کو تیار کیا، اور 40 دنوں کے کم عرصے میں بہت سارے علمی اسلامی تعلیمات کو انہوں نے سکھایا، جیسا کہ آپ نے اب دیکھا ہے۔ تو برادران اسلام، جہاں کہیں بھی اس طرح کے کیمپس ہو یا مکاتب ہوں، ان میں اپنے بچوں کو بڑھ چڑھ کر داخلہ کرانے اور اپنے بچوں کے اسلامی تعلیمات کو پڑھانے کی کوشش کریں۔ اللہ رب العالمین سے میں یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین جب تک ہمیں دنیا میں رکھے، اسلام کی حالت میں رکھے، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ حسن الجزا۔ سامعین اکرام، یہ تھے جو ہے فضیلت الشیخ عبدالصمد حمایتی جامعی جو ہے اپنے تاثرات پیش کر رہے تھے۔ تھوڑی دیر اور داستان سن لو، تھوڑی دیر اور داستان سن لو، سحر ہوتے ہوتے نہ جانے ہم کہاں ہوں گے۔ اب میں بڑے ادب و احترام کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں استاد محترم حضرت شیخ عطا الرحمن جامعی جو ہے آئے اور اپنے مواعظ حسنہ سے نوازے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق۔ اقرأ وربک الاکرم، الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم۔ محترم صدر اجلاس و معزز علماء اکرام و نوجوانان اسلام، پیارے بچوں، پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے اس مسابقہ گلدستہ اسلام کے اختتامی پروگرام کے موقع پر میں آپ کے سامنے علم و عمل کے موضوع پر کتاب و سنت کی روشنی میں لب کشائی کرنا چاہتا ہوں، امید کے بغور سماعت فرمائیں۔ برادران اسلام،
दुनिया के अंदर हर मुसलमान का, कोई भी मुसलमान, हर मुसलमान की तरक्की दुनियावी और दीनी, दुनियावी और दीनी एतबार से सबसे पहले तरक्की इल्म ही के हैं। इसलिए कि अल्लाह तबारक व ताला ने सबसे पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों से ज़्यादा फौकियत इल्म ही की बिना पर हासिल हुई थी। और इस्लाम के अंदर सबसे पहले वही जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो नाजिल हुई वह इकरा से थी। अल्लाह तबारक व ताला ने अपने कलाम मजीद में इरशाद फरमाया, इकरा बिस्मी रब्बी कल्लज़ी खलक, पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने तुम्हें पैदा किया। खलकल इंसान मिन अलक, जिसने इंसान को खून के लोथड़े से पैदा किया। इकरा व रब्बुकल अकरम, पढ़ो तुम्हारा रब बड़ा करीम है, जिसने कलम के ज़रिए इल्म सिखाया, इंसान को वो सिखाया जिसे वो नहीं जानता था। हज़रात ग्रामी, सबसे पहले जो वही नाजिल हुई इस किताब की फजीलत सारी आसमानी किताबों से अफजल, और सबसे पहले जिस नबी को तालीम दे रहे थे वो फरिश्ते सारे फरिश्तों से ज़्यादा अफजल, और जो नबी सबसे पहले इल्म हासिल किए वो सारे अंबिया के सरदार जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। कहने का मतलब ये है कि इल्म ऐसी अहम चीज़ है, इल्म की इतनी बड़ी अहमियत है, इब्तिदा इसी से इंसान की दुनियावी और उखरवी और दीनी तरक्की का बेहतरीन ज़रिया है। हज़रात ग्रामी, अल्लाह तबारक व ताला ने अपने कलाम मजीद में इरशाद फरमाया, कुल हल यस्तविल्लज़ीन यालमून वल्लज़ीन ला यालमून, कह दीजिए ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या जानने वाले और ना जानने वाले दोनों बराबर हो सकते हैं? अल्लाह ने फरमाया, रफ़ाइल्लाहुल्लज़ीन आमनु मिनकुम वल्लज़ीन ऊतुल इल्म दरजात, यकीनन तुम में से जो लोग ईमान लाए और वो लोग जिनको इल्म दिया गया, अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद कर देता है, इल्म वालों के मुकाम मर्तबे ज़्यादा बुलंद हो जाते हैं। और इल्म की महफिल जिक्र की महफिल से ज़्यादा फजीलत वाली है। अल्लाह के नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा मस्जिद में तशरीफ़ लाए, एक तरफ जिक्र की मजलिस थी, एक तरफ दूसरी तरफ इल्म की मजलिस थी, तो अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया, दोनों हक पर हैं, लेकिन मैं मुअल्लिम बना करके भेजा गया हूँ जिसकी बिना पर मैं इल्म की मजलिस में बैठना पसंद करता हूँ। अल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्म की मजलिस में बैठना पसंद किए इसलिए कि इल्म वालों की अहमियत ज़्यादा है, उसकी फजीलत बेहतर है। और अल्लाह के नबी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, इज़ा मातल इंसान इन क़तअ अन्हु अमलुहु इल्ला मिन सलासा, सदक़तिन जारिया और इल्मिन युन्तफ़ु बिही और वलदिन सालिहिन यदउ लहू, इंसान के इंतकाल के बाद, इंसान के मर जाने के बाद, इंसान के फौत हो जाने के बाद आमाल का सिलसिला ख़त्म हो जाता है, मुनक़ते हो जाता है, लेकिन तीन आमाल ऐसे ही के मरने के बाद भी उसको बराबर उनका सवाब मिलता रहेगा, वो है एक सदक़े जारिया, दूसरा नफ़ा बख्श इल्म, तीसरा नेक औलाद जो उनके हक़ में दुआ करे। बिरादरान इस्लाम, यकीनन काबिल मुबारकबाद हैं ये तलबा और तालिबात और ये असातिज़ा और ये उलमाए किराम और वो लोग जिन्होंने इस मसाबका गुलदस्ता इस्लाम के तालीम के लिए इंतज़ाम किए, यकीनन ये सारे लोग काबिले मुबारकबाद हैं और सदक़े जारिया के तौर पर इनको मिलने का बेहतरीन ज़रिया है। हज़रात ग्रामी,
आप तमाम लोग इल्म को अल्हम्दुलिल्लाह इल्म की फजीलत को बखूबी जान लिए हैं, लेकिन ये सारी फजीलतें, ये सारी बरकतें, ये सारी रहमतें उसी वक्त हासिल हो सकती हैं जबकि इल्म के साथ अमल किया जाए, इल्म के साथ अमल किया जाए। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, इल्म दो तरीक़े का होता है, इल्म दो तरीक़े का होता है, एक है इल्म नाफे और दूसरा है इल्म गैर नाफे। इल्म नाफे वो इल्म है जिसका असर दिल पर होता है, इल्म नाफे वो इल्म है जिसका असर दिल पर होता है, और इल्म गैर नाफे वो इल्म है जो सिर्फ ज़ुबान की हद तक रह जाता है। ये जो इल्म गैर नाफे है जिसका सिर्फ ज़ुबान के हद तक रह जाता है, तो ऐसा इल्म कल क़ियामत के दिन इब्ने आदम के ख़िलाफ़ हुज्जत बन जाएगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तज़ुलु क़दमा इब्न आदमा मिन इंद रब्बिही हत्ता युसअला अन खम्सिन, अन उम्रिही फ़ीमा अफना व अन शबाबिही फ़ीमा अबला व अन मालिही मिन ऐन इक्तसबा व फ़ीमा अनफ़क़हु व अन माज़ा अमिला फ़ीमा अलिमा। हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कल क़ियामत के दिन, कल क़ियामत के दिन रब्बे जुल जलाल के सामने जब तक इब्ने आदम पांच सवालों के जवाब नहीं दे पाएंगे, पांच सवाल उनसे पूछा जाएगा और उसके जवाब नहीं देंगे, तब तक वो उसके कदम अपनी जगह से हल नहीं सकते, हट नहीं सकते। पहला है इंसान, उसके इंसान के उसके उम्र के बारे में पूछा जाएगा, तुझे इल्म दिया गया था, तुझे उम्र दी गई थी ज़िंदगी भर की उम्र, तूने अपने उम्र को किस काम में गुजारा, और उम्र में एक नौजवानी की उम्र ख़ास चीज़ है, और उस नौजवानी के बारे में पूछा जाएगा कि अपनी जवानी की उम्र को किस काम में लगाई, और इंसान के माल के बारे में, तीसरा इंसान के माल के बारे में पूछा जाएगा कि तूने माल कहाँ से हासिल किया, और चौथा है माल के हासिल करने के बाद उस माल को कहाँ खर्च किया, हलाल रास्ते में या हराम रास्ते में, हराम कामों में या जायज़ काम में या नाजायज़ काम में, और पांचवा सवाल ये किया जाएगा कि जो कुछ तूने इल्म सीखा था उस इल्म पर तूने कितना अमल किया, इल्म पर तूने क्या अमल किया। हज़रात गिरामी, जब तक इन पांच सवालों के जवाब इंसान नहीं दे पाएंगे, तब तक इब्ने आदम के कदम अपनी जगह से हट नहीं सकते। लिहाजा अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाक अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। बिरादरान इस्लाम, इल्म नाफे हासिल करने के खातिर अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब से दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी वअल्लिमनी मा यन्फ़उनी वज़िदनी इल्मा, और अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिया वरिज़्क़न वासिया वरिज़्क़न तय्यिबा वअमलन मुतक़ब्बला। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ कीजिए कि अल्लाह तू हमें नफ़ा बख्श इल्म अता फरमा, अल्लाह जो हमने इल्म हासिल किया है अल्लाह इस इल्म में ज़ियादती अता फरमा, अल्लाह तो हमको सिर्फ वही इल्म दे जिसमें नफ़ा हो। मेरे कहने का मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व ताला से जो हमने हासिल किया है अपने रब से दुआ करें, रब्बे ज़िदनी इल्मा। बिरादरान इस्लाम, वक्त नाकाफ़ी है, लिहाजा इन्हीं चंद कलिमात पर इख्तिफा करते हुए रब्बे ज़ुल जलाल से दुआ करता हूँ कि अल्लाह हम तमाम लोगों को
इल्म दीन की अहमियत को फजीलत को समझने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हम सबको अहले इल्म की कद्र करने की तौफीक इनायत फरमा। ऐ अल्लाह हम सबको दीन के रास्ते में अपने माल को खर्च करने की तौफीक इनायत फरमा। ऐ अल्लाह जो कुछ हमने सीखा है मकतब के हैसियत से और हर तरीक़े से जो हमने इल्म सीखा है, ऐ अल्लाह इस इल्म पर मरते दम तक ज़िंदगी भर अमल करते रहने की तौफीक इनायत फरमा। ऐ अल्लाह हमारी छोटी बड़ी सारी इबादतों को सारे मेहनतों को कबूल फरमा। आमीन। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और मदरसे मदारिस में तालीम देने वाले तालीम हासिल करने वाले भी काबिल मुबारकबाद हैं। और इसके अलावा इसके क्या खिदमात हैं मदारिस के आपको मालूम होना चाहिए। लेकिन हमारा मामला क्या है, बच्चों को भेजते हैं मकातिब में मदारिस में भेजते हैं बस यही हो जाता है, कुछ भी नहीं है। लेकिन इनके क्या खिदमात होते हैं इसको समझने की ज़रूरत है। वो क्या है, सबसे पहले ये है कि इस्लाम की नशरो इशात में, इस्लाम की हिफाजत में, शरीयत दीन की हिफाजत में मदारिस का एक बहुत बड़ा किरदार होता है। मालूम है आपको, मदारिस और मकातिब का दीन की हिफाजत में, शरीयत की हिफाजत में बहुत बड़ा किरदार मदारिस का और मकातिब का है। कैसे, अभी आपने देखा छोटे छोटे बच्चे आपके सामने आकर 50 अहादीस माँ तर्जमा और उसके हवाले के साथ जो है उन उन उनके सीनों में जो जो याद कराया गया, ये हिफाजत नहीं तो और क्या है। उन बच्चों के दिलों के अंदर कुरान की तालीमात जो है जो पैवस्त की गई थी उनके अंदर कुरान को याद दिलाया गया था, वो कुरान के हिफ्ज करने वाले, ये हिफाजत नहीं तो और क्या चीज़ है, ये क्या चीज़ है। आज जो उलमा इकराम बड़े बड़े उलमा इकराम आए हैं, आपने सुना कि इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, इमाम निसाई, तिर्मिज़ी, इब्ने माजा, जो आपने एक बच्ची छोटी बच्ची की ज़ुबान से आपने उनके हालतों को सुना, ये कहाँ से इतने निकले हुए थे, ये कहाँ के, ये किसी यूनिवर्सिटी से पढ़े थे, समझ रहे हैं आप, किसी यूनिवर्सिटी से आपने उन्होंने तालीम हासिल की थी, नहीं, यही वो मकातिब थे, यही वो मकातिब थे। उन्होंने उसमें तालीम हासिल करके जो है कौम के इमाम बने हैं, कौम के सिपे सालार बने हैं। और इसी तरीके से माशरे में मदारिस के ज़रिए से अहमियत को मैं बताते मैं आपके सामने रखूं, माशरे में जो है माशरे में लोगों की तैयारी कैसे होनी चाहिए, हमारे माहौल में लोगों को कैसे तैयार करें, माहौल में लोगों की तरबियत कैसे होनी चाहिए, ये कहाँ से होती है, कहाँ से होती है, इन्हीं मदारिस से होती है, इन्हीं मकातिब से होती है कि नहीं होती है। बच्चों की तरबियत कहाँ से होती है, माशरे की तालीम और तरबियत इन्हीं जो है मकातिब और मदारिस से होती है। और इसी तरीके से आइंदा आने वाली नस्लों की जिम्मेदारी भी इन्हीं मदारिस से होती है। मेरे अजीज, आइंदा आने वाली नस्लें, आप इन बच्चों को तालीम और तरबियत से आरास्त और परास्ता किया तो कल ये बच्चे बड़े होंगे तो अपने बच्चों को भी तालीम और तालीम जो है तालीम से आरास्ता और परास्ता करेंगे। सद अफसोस, अफसोस, सद अफसोस, मैं आपको एक बात की वजाहत करूँ, वालिदैन को पूछा जाए क्या जी आपकी उम्र 40 साल हो गई, 50 साल हो गई, कुरान पढ़ना नहीं आता, तो क्या कहते मालूम है, क्या करना मौली साहब, हमारे अब्बा मदरसे को भेजे नहीं, अस्तगफिरुल्लाह, क्या बोलते हैं, हमारे अब्बा मदरसे को भेजे नहीं, हम ना कहाँ भेज रहे, कहीं कहीं काम करने भेजे, ये दुर्गत है, ये हमारा अलमिया है। नौजवानों से पूछें, दुआएं आपको याद नहीं है, कुरान का सही से पढ़ना नहीं आता है, नमाज की तरबियत आपको मालूम नहीं है, तो क्या करते हैं, हम थोड़े किसी मदरसे से तालीम हासिल किए हैं, ये हमारा अलमिया है मेरे अजीज। इससे जरूरत इस बात की है कि अगर आप तालीम हासिल करेंगे ये नस्ल आइंदा आने वाली नस्ल के लिए बेहतरीन जो है बेहतरीन नमूना बनेगी, बेहतरीन नमूना बनेगी। जरूरत इस हालत में आपको ये कहूँ तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने बच्चों को आप मदरसे भेजने की इंशाल्लाह कोशिश करें। फिर उसके बाद आगे चलिए, और फितनों के दौर में माशाल्लाह सुमा माशाल्लाह मदारिस का बहुत बड़ा रोल रहा है फितनों के दौर में। और फितने क्या हैं मालूम है आपको, फितने बिदात और खुराफात के फितने, बिदात और खुराफात के फितने, ये क्या कहते हैं, ग्यारहवियाँ बिदात, रजब के कुंडे, ईद मिलाद, ये बर्थडे, फलां डे, मदर्स डे, लवर्स डे, ना जाने क्या क्या डे जो आज हमारे दरमियान निकले हैं, ये जो फितने आए हुए हैं इन फितनों का सद्देबाब कहाँ से होता है, यही मदारिस के निकले हुए ये रोशन चिराग हैं जो इन फितनों का सद्देबाब करते हैं। बिदात का सद्देबाब किन्होंने, किसने किया है, उलमा नहीं थे कि नहीं, मैं आपको कितने ऐसे बातें ना बतलाऊँ, वक्त ना काफ़ी है। जब हज़रत खल्क़े कुरान का फितना उठा, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमत ने उसका सद्देबाब किया कि नहीं, कितने खादियाने का फितना, और ना जाने आए दिन फितने आते रहते हैं, लेकिन इन सारे फितनों का सद्देबाब करने वाला कौन, इन्हीं मकातिब व मदारिस से निकले वाला मसल एक आलिम दीन है।
یہی سے نکلے والے لوگ ہوتے ہیں جو فتنوں کا سدباب کرتے ہیں۔ حالت حاضرہ کے جو فتنے آتے ہیں ان فتنوں کو سمجھ کر لوگوں کو اس سے متاثر کرتے ہیں۔ لوگوں دیکھو یہ فتنے آج رونما ہو رہے ہیں، ان فتنوں سے بچنے کی ضرورت ہے، ان فتنوں سے اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے۔ یہ کون کرتے ہیں؟ یہ جو ہے مکاتب مدارس سے نکلے ہوئے جو ہے علماء اس انجام دیتے ہیں۔ اور میرے عزیز اس میں خدمات کا میں اور کیا آپ کو ذکر کروں، یقیناً آنکھوں سے آنسو آئیں گے، آنکھوں سے آنسو نہیں خون کے آنسو رونے پر مجبور ہو جائیں گے۔ جو مدارس چلاتے ہیں، مدارس میں جو پڑھاتے ہیں، مدارس میں جو کام کرتے ہیں ان سے پوچھئے کہ مدارس کو چلانا کتنا جو ہے ناگفتہ ہے، مدارس کو لے کے چلنا کتنی بڑی مشکل کی بات ہے۔ آپ ذرا ان سے پوچھ کر دیکھیے۔ آج سمجھتے ہیں جی مدرسہ کھول کے بیٹھ گئے بہت اچھی بات ہے، اور فلاں مدرسہ کھول کے بیٹھ گئے، اور میرے عزیز مفت کی تعلیم ہو رہی ہے جی، مال مفت دلے بیرحم کا معاملہ ہمارا ہو رہا ہے۔ مکاتب میں مدرسے بھیجتے ہیں آپ، کتنی تنخواہ دیتے ہیں مولوی صاحب کو؟ 5,000 8,000۔ آج امام کوئی معنی رکھتے ہیں؟ میں بات آئی ہے تو آپ کے سامنے، کوئی طنز کی بات نہیں کر رہا ہوں۔ آج کی حالتوں میں سب سے مفت ترین استاد اگر کوئی ہے، آج کے دور میں ایک عالم ہے، مسجد کا عالم، مسجد کا مولوی، سب سے کم استاد، ایس ایل سی پڑھے ہوا انسان بھی اگر کسی کانوینٹ میں چلا جائے اس کو 10,000 سے 12,000 کی تنخواہ دیتے ہیں۔ میرے تجربے کی بات کر رہا ہوں، میں اسکول کا ایک ذمہ دار ہوں، اس حیثیت سے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ لیکن ایک عالم جو ہے دسیوں سال اپنی زندگی گھٹا کر فضیلت کر کے جو ہے آتا ہے، لیکن معاملہ کیا ہے؟ اور پھر کچھ معاملہ ہو گیا تو رفو چکر، مولانا کو بھگا دو یہاں سے۔ علمان الحفیظ مفت کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور مدارس میں مفت کی تعلیم دی جاتی ہے، اس کے باوجود بھی ہمارا معاملہ ٹیڑھا ہے، مدارس کے سلسلے ہمارا معاملہ ٹیڑھا۔ کتنے ایسے علماء موجود ہیں، اور ماشاء اللہ علماء، پوچھ لیجیے آپ کتنے بچے فیس دیتے ہیں، آپ پوچھ لیجیے مدارس میں کتنے فیصد بچے مدارس میں فیس ادا کرتے ہیں، آپ ان سے پوچھ لیجیے۔ یہ کیا مدارس کی خدمات نہیں ہے؟ ہاں یہ مدرسہ ہے تیرا میں کدا نہیں ساخی، یہاں کی مٹی سے انسان بنائے جاتے ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ بچہ بہت زیادہ شرارت کرنے والا بن گیا، یہ لے جا رہے اسے مدرسے کو ڈالو پہلے۔ بہت زیادہ شریر لڑائی جھگڑا کرنے والا بن گیا تو اس کو لے جا کے مدرسے داخل کرو، یہ ہمارا معاملہ ہے۔ میرے عزیز مدارس کے سلسلے میں تنگ نظری صحیح نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کے سامنے جو ہے بہت مختصر انداز میں آپ کے سامنے یہ باتیں رکھیں، اور اسی طریقے سے شرعی عدالت بھی انہی مدارس اگر قائم کریں تو اور اچھی بات ہے۔ شرعی عدالت آپ کو معلوم ہے، آج ہمارے میاں بیوی کے قصے، میاں بیوی کے لڑائی جھگڑے، والدین بچوں کی لڑائی کے جھگڑے کہاں طے ہو رہے ہیں جناب؟ یہ سارے کے سارے جاؤ، کوئی غیر قوم کا ہے، کوئی پنچایت کا غیر قوم کا بڑا بیٹھا ہے، وہ ہمارے جو ہے مسائل حل کر رہا ہے۔ علمان الحفیظ شرم آنی چاہیے، مسلمان ہیں دین دیکھ کر شرما یہود۔ ایک میاں بیوی کا جھگڑا کوئی غیر بیٹھ کر حل کر رہا ہے، کیا ہی اچھا ہوتا کہ مدارس کو ہم جو ہے عدالت کے یہ بنا لیتے، ان مدارس میں جاتے، علماء کے نظر کرتے اور ہمارے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرتے، یہ خدمات ہو سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ایک بات میں آپ کے سامنے آخری بات بتا کر اپنی بات کو ختم کر دوں، الزامات کا معاملہ جہاں تک ہے، علمان الحفیظ یہ معصوم مدارس بھی الزامات کے شکار ہیں، الزامات سے جو ہے مدارس بچے نہیں ہیں۔ کیا الزامات؟ یہ مدارس میں کیا تعلیم ہوتی کی، کون سی تعلیم ہوتی کی، اور فلاں تعلیم ہوتی کی، پڑھنے والوں پر بھی الزام، پڑھانے والوں پر بھی الزام، جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، لوگوں سن لو، دنیا کا جتنا بڑا جو ہے بڑا علم والا ہی کیوں نہ ہو، اس سے بہتر ہو ہی نہیں سکتا جو قرآن پڑھنے والا اور پڑھانے والا ہے۔ لیکن افسوس، صد افسوس، آج سب سے ذلیل اور رسوا اگر کوئی ہے، قرآن کو پڑھنے والا اور پڑھانے والا رسوا ہے، علماء کی قدر دانی نہیں۔ کیا کریں گے بچے کو مدرسے کو، کیا کرنا جی، کیا کرنا، فارغ ہو کو چندہ کرنے جاتا؟ علمان الحفیظ ایسا نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو ہے تم میں بہتر انسان وہ ہے جو قرآن پڑھتا ہے، قرآن جو ہے دوسروں کو پڑھاتا ہے، اس سے بہتر جس کو رب نبی کائنات نے کہہ دیا کہ دنیا میں سب سے بہتر انسان، تو پھر اس سے بہتر انسان کون ہو سکتا ہے؟ اللہ اکبر۔ الزامات جو ہے پڑھانے والوں پر، اور الزامات معاونین پر، جو لوگ تعاون کرتے ہیں ان پر بھی الگ الزام، کہاں سے لاکھوں دے رہی کی پیسے، نہیں معلوم کیا کیا ہو رہا، کیا فلاں فلاں چیزیں ہے کہ نہیں، اور اس کے اعتبار سے، اور حکومتی طور پر بھی الزامات، حکومتی طور پر بھی جو ہے مدارس پر
नकीर की जाती, की जाती मदारिस को बंद करना, दहशत गर्दी के अड्डे हैं, आपने सुना है बहुत सारी बातें आपने सुना है, मदारिस पर जो है इल्ज़ाम आयद किए जाते हैं और जो है खानू हुकूमत के जानिब से कोई जो है तआवुन का मामला भी नहीं होता। अब ज़रा सोचिए कितनी और बातें मैं आपको बताता चलूँ, वक्त नाकाफ़ी है। अलग़ज़ बतलाने का मकसद ये है मेरे अज़ीज़, यकीनन ये मकातिब व मदारिस ये जो है ये इस्लाम के किले हैं, इस्लाम के सुतून हैं, अहम तरीन सुतून हैं, इसके अंदर मजबूती जो है पैदा करें। ऐसा ना करें यहाँ अगर मकतब हो रहा है तो इंशाल्लाह ये आप तय करके उठें कि इंशाल्लाह मैं अपने बच्चों को बाकायदगी से मैं मकतब को भेजूँगा, इंशाल्लाह भेजेंगे आप इंशाल्लाह। मैं कहूँ तो भेजाना होगा, इन मकतब की कमज़ोरी की वजह से आज मालूम है इस्लामिक स्कूल्स खोले बैठे हुए हैं, मैं भी एक इस्लामिक स्कूल चलाता हूँ और वहाँ क्या होती है बाकायदा जो है नाजिरा तालीम, और आपने सुना भी होगा गालिबन जो है कई स्कूल के नाम आप भी सुने होंगे। क्या मामला क्या है, मकातिब सही नहीं है, मस्जिद के मकातिब सही नहीं है, और जो है मस्जिद के बाजू घर है लेकिन भेजने के लिए तैयार नहीं है बच्चों को, जिसकी वजह से हमारे मकातिब कमज़ोर पड़ते जा रहे हैं। ज़रूरत है कि इन मकातिब को आप तकवीत पहुँचाएँ इंशाल्लाह, इनको आप ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ बच्चों को भेजने की कोशिश करें आप इंशाल्लाह। और फिर मैं फिर दोबारा कहूँ कि मेरे छोटे भाई जो शेख यूनुस साहब हिमायत हफीज़ुल्लाह हैं, इनकी कदर करें, माशाल्लाह सुमा माशाल्लाह इन्होंने बड़ी बेहतरीन जो है कद्दो काविश करके इन जो है नौ निहालों को तैयार फरमाया है। अल्लाह ताला इनको जो है इनकी ज़िंदगी में अल्लाह ताला बरकतें अता फरमाएँ, अल्लाह और मज़ीद इनके इल्म अमल में अल्लाह ताला तरक्की अता फरमाएँ। अमीन। वल्लाहु आलम वमा तौफीक इल्ला बिल्लाह वमा अलैना इल्ला बिल्लाह वक़्दा अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अगर इसमें कुछ चीज़ें कमी बेशी हो गई हो तो मैं सदर मोहतरम से गुजारिश करूँ कि आप जो है उसकी तकमील कर दें। शेख मसूफ ने मदारिस की अहमियत और फजीलत पर जो है उजागर कर रहे थे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम तमाम को मदारिस व मकातिब की अहमियत को समझने के तौफीक अता फरमाए। आखिरी खिताब जो है सदारती खिताब होगा, उससे पहले हमारे इस मदरसे का जो है कुछ तारुफ कर ले तो दो चार मिनट के बाद, उसके बाद जो है सदारती खिताब होगा। मदरसे का तारुफ मुख्तसर अंदाज में, आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरे मुल्क में दीनी मकातिब और मदारिस का एक जाल फैला हुआ है। मुश्किल ही से कोई ऐसी जगह मिलेगी जहां मुसलमान हो और दीनी तालीम का इंतज़ाम ना हो। दीनी इदारे छोटे हो या बड़े, इनकी कारकर्दगी, इनकी तालीम, इनका नज़्म हमेशा से साफ रहा है। इसी तरीके से मदरसा दारुल हुदा शहर तकलकोटा का एक दीनी तालीमी और तरबियती इदारा है कि जिसका क़याम 6 तारीख जो है 1वां महीना 2018 बरोज़ हफ्ता को शेख यूनुस हिमायती और मज़ीर इब्राहिम और दीगर जो है नौजवानों के ज़रिए से अमल में आया और जमात के अहबाब और नौजवानों के ज़रिए से क़ियामत तक इंशाअल्लाह ताला जो है ये जारी और सारी रहेगा इंशाअल्लाह ताला। और इस मदरसे के अंदर तालीमी निसाब ये है कि इस इदारे में शुरुआत में कभी जो है बच्चों की तादाद 5 हुआ करती थी। शुरुआत में मैंने जब मदरसे को क़ायम किया जो इस मदरसे के अंदर जो है बच्चों की तादाद 5 थी, उसके बाद धीरे धीरे कभी जो है 10 होने लगी, कभी 15 होने लगी, और इसी तरीके से यहाँ तक के मदरसे के अंदर जो है तलबा और तालिबान की तादाद बढ़ने लगी। और तो इन बच्चों को शुरुआत में, अब इन बच्चों की जो है जब तादाद बढ़ने लगी तो हमने जो है इन बच्चों की शुरुआत में नूरानी कायदे की तालीम दी गई। यानी नूरानी कायदे की तालीम इसलिए दी गई ताकि जो है कुरान को सही नहज से पढ़ सके, कुरान को सही तरीके से पढ़ सके, और इसी तरीके से इसी को मुसलसल पढ़ाया जा रहा है। इसके अलावा बच्चों को हिफ्ज़ कुरान माँ तजवीद और इसी तरीके से उर्दू तर्जुमतुल कुरान मुख्तसर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तआरुफ फ़िक़्ह और तक़वियतुल ईमान आदाब ज़िंदगी हिफ्ज़ अहादीस और इस्तिलाहात और हिस्नुल मुस्लिम मिनहाजुल अरबिया ये जो है तमाम किताबों की तालीम दी जा रही है। और मज़ीद तलबा और तालिबात को जो है इल्मी शौक़ बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ तरह के मुसाबिक़े जो है रखे जाते हैं और हर साल इस्लामिक समर कोर्स जो है चलाया जाता है जिसके इख्तिताम पर जो है एक प्रोग्राम भी मनाया जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे प्रोग्राम को जो है कामयाबी अता किया है। और बड़ी मुसर्रत की बात यह है कि यह है कि इमसाल मदरसा दारुल हुदा की जानिब से मुसाबिका रखा गया जिसका इख्तितामी प्रोग्राम जो है मनाया जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह तलबा व तालिबात की तकरीम और अवामुन नास में तिलावत और तदब्बुर कुरान की बेदारी पैदा करने के गर्ज़ से आज का ये इजलास मुनक़िद किया गया है। और मदरसे के अहदाफ़ व मकासिद, दीनी मदारिस जिन्हें दहशतगर्दी का मरकज़ बनाया जा रहा है,
वहाँ तालीमी जो है भूख से मार डाल रहा है, यहाँ तक के जो है एक प्यासे कुत्ते को पानी पिला देना दुखूले जन्नत का सबब बनता। जिन लोगों ने मदारिस को दहशतगर्दी का जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, इस्लाम हम लोगों को ये तालीम देता है कि एक प्यासे कुत्ते को पानी पिलाना दुखूले जन्नत का सबब बनता है, और किसी बिल्ली को भूखी मार डालना और दुखूले जो है नार का सबब बनता है। और इसी तरीके से ये फैसला आप पर है कि जो है हमारी ये तालीम जहाँ पर मदारिस और मकातिब में जो तालीम होती है ये दहशतगर्दाना नहीं, बल्कि इस जो है मदारिस और मकातिब के अंदर मोहब्बत की तालीम दी जाती है, उल्फत और मोहब्बत की तालीम दी जाती है, दूसरों से खैरखाही करने की तालीम दी जाती है। ये तालीमात हमारे इन जो है मदारिस और मकातिब के ज़रिए से मिलते हैं। और इसी तरीके से इरादे जो है इस इदारे के और भी बुलंद मकासद हैं। दुआ करें कि अल्लाह ताला इदारे के मकासद को पूरा फरमाए और मुंतज़मीन और असातिज़ा इकराम की मेहनतों को कबूल फरमाए और बुरी नज़रों से और हासिदों की हसद से हमें हमेशा बचाए रखे। और आखिर में हमें आपके सामने सदारती खिताब करने के लिए मेरे उस्ताद मोहतरम फजीलत शेख अमीन उमरी मदनी हफ़िज़हुल्लाह जो है को दावत देता हूँ, वो आकर के अपने मवाइज़ हसना से नवाजें। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا قابل احترام علماء اکرام جماعت اور جمعیت کے ذمہ داران نوجوانان اسلام بزرگان دین پردانشین خواتین اور پیارے بچوں رب العالمین کا بے انتہا شکر احسان ہے कि अल्लाह ताला ने कई महीनों के बाद फिर इस मस्जिद में जमा होकर दीन की बातें सुनने और अपने अंदर ईमान में ताज़गी पैदा करने का एक अजीम मौका इनायत फरमाया है। लाखों दर्द व सलाम अल्लाह के सारे अंबिया पर, खुसूसन आखिरी नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिन्होंने बार बार नसीहत की और नसीहत करने की तालीम दी, जिन्होंने माँ बाप को बच्चों की तरबियत में ज़िम्मेदार ठहराया, बच्चों को सही तालीम देने, उनकी सही तरबियत करने का हुक्म दिया और कहा कि कल क़ियामत के दिन माँ बाप से उनके बच्चों से मुतालिक ज़रूर सवाल किया जाएगा। मोहतरम हज़रात व ख़वातीन इस्लाम, अभी तक हम तमाम लोग बच्चों की ज़बानी कुरानी दुआएं, अहादीस के अंदर मौजूद दुआएं और फिर अहादीस और उसके अलावा दीनी मौजूआत से मुताल्लिक बहुत सारी बातें सुन रहे थे, और फिर उसके बाद हमने उलमाए कराम की ज़बानी भी मदरसे और मकातिब की क्या ज़रूरत है, बच्चों को इल्म देने की फजीलत और अहमियत क्या है,
ये भी हमने सुना है। तो मुख्तसर मैं आपके सामने कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने लोगों को जिस चीज़ की तरफ दौड़ने, जिस चीज़ को हासिल करने की तालीम दी है उसका तज़किरा करता हूँ। कुरान मजीद में रब्बुल आलमीन ने फरमाया, अल माल वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया। लोगों सुन लो, जो तुम्हारे पास माल है और जो तुम्हारे पास औलाद है, ये दोनों चीज़ें तुम्हें दुनिया की जीनत के तौर पर दिए गए हैं। अल माल वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया, माल भी दुनिया की जीनत है और औलाद भी दुनिया की जीनत है। والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا, और जो नेकियां बाकी रहने वाली हैं यही नेकियां अल्लाह के यहाँ बेहतर हैं, आखिरत में उम्मीद के एतबार से इंसान के हक में बेहतर हैं। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने माल को और औलाद को जीनत की चीज़ बताया। उसके फौरी बाद रब्बुल आलमीन ने कहा, इंसान के लिए अगर कोई चीज़ बेहतर है तो बाकी रहने वाली नेकियां बेहतर है, बाकी रहने वाले आमाल बेहतर है, जो इंसान के लिए दुनिया में भी काम आने वाली हैं और आखिरत में भी काम आने वाली हैं। आयत करीमा में रब्बुल आलमीन ने वल बाकियातुस सालिहात, वो नेक काम जो बाकी रहने वाले हैं, खैरुन इंदा रब्बिक, तुम्हारे रब के नज़दीक बेहतर है, सवाबन सवाब के एतबार से, व खैरुन अमला और उम्मीद के एतबार से बेहतर है कहा। तो बाकी रहने वाले नेक आमाल क्या हैं, इसमें मुफस्सिरीन के मुख्तलिफ अक़वाल हैं। इब्ने कसीर रहिमहुल्ला ने कहा, बाकी रहने वाले नेकियों में सबसे पहले नमाज शामिल है, पांचों नमाजें इसमें शामिल हैं। यानी अल्लाह ताला ने यहाँ नमाज का तज़किरा करते हुए कहा कि नमाज का पढ़ना तुम्हारे लिए दुनिया में भी बेहतर है और आखिरत में भी बेहतर है। और बाद मुफस्सिरीन ने कहा कि यहाँ बाकियातुस सालिहात, बाकी रहने वाली नेकियों से मुराद हर वो नेकी शामिल है जो इंसान अल्लाह की रज़ा की खातिर करता है, अल्लाह की खुशनुदी की खातिर अपनाता है, कल क़ियामत के दिन दरजात में बुलंदगी पाने के लिए अंजाम देता है, हर वो नेकी बाकियातुस सालिहात में शामिल है। इसका वाज़े तर्जमा आपके सामने बताया गया, बाकी रहने वाली नेकी। और इसकी वजाहत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में यूं की है कि बाज़ काम ऐसे हैं कि इंसान दुनिया से चला भी जाए मगर वो काम मरते क़ियामत तक, मरने के बाद भी क़ियामत तक बाकी रहेंगे और उसका सवाब इंसान को मिलता रहेगा। आपके सामने शेख अताउर रहमान साहब जामई हफ़िज़हुल्लाह ने इसका तज़किरा किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له। इंसान जब मर जाता है तो उसके अमल का दरवाज़ा बंद हो जाता है, अब अमल का मौका नहीं दिया जाएगा, मगर तीन ऐसे काम हैं कि मरने के बाद भी इंसान को उसका सवाब बराबर मिलता रहेगा, जब तक के क़ियामत कायम ना हो, जब तक के लोग मैदान महशर में जमा ना हो, उस वक्त तक उन आमाल का, उन कामों का अजर व सवाब इंसान को बराबर मिलता रहेगा। पहली चीज़ सदक़े जारिया, दूसरी चीज़ इंसान खुद से कुछ अच्छा अमल करता है, नेकी का काम करता है, ऐसा काम करता है
कि वो काम बाकी रह जाता है। मिसाल के तौर पर इंसान ने नमाज पढ़ा, दूसरों को नमाज की दावत दी, इंसान चला गया, जिसे उसने दावत दी थी उसने नमाज का एहतमाम किया, उसने दूसरों को दावत दी, जिस कदर लोग उसकी दावत पर लब्बैक कहकर नमाजी बनते जाएंगे, दीन पर आते जाएंगे, तो पहले इंसान को बराबर उसका सवाब मिलता रहेगा। और तीसरी चीज आपने बताई, वलदिन सालिहिन यदुउला, के नेक औलाद जो अपने बाप के हक में, अपनी माँ के हक में दुआ करती है, मगफिरत की दुआ करती है, अदाब से बचने बचाने की दुआ करती है, दर्जात में बुलंदगी की दुआ करती है, जन्नत में दाखिले की दुआ करती है। अगरचे के हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन चीज़ों का जिक्र किया है। मोहतरम हजरात, यहाँ जो बच्चे मकतब में पढ़ रहे हैं, या आप अपने बच्चों को मकतब में पढ़ा रहे हैं, या दूसरों के बच्चे मकतब में पढ़ रहे हैं, आपके बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं, तो ये बात सुन लें, याद रख लें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मरने के बाद भी सवाब मिलने वाले जो आमाल बताया है, मरने के बाद भी जो नेकियां बाकी रहने की बात आपने बताई है, वो तीनों के तीनों काम मकतब में पढ़ने वाले बच्चे के हक में शामिल है, मदरसे में पढ़ने वाले बच्चे के हक में शामिल। क्यों? आपने कहा पहला अमल सदक़े जारिया है। सदक़े जारिया है। सदक़े जारिया किसे कहते हैं? क्या सदक़े जारिया का मतलब सिर्फ ये है कि इंसान अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करे, अल्लाह के रास्ते में गरीबों को खाना खिलाए, या अल्लाह के रास्ते में किसी को कुछ दे? सदक़े जारिया का मामला सिर्फ माल खर्च करने में नहीं है, बल्कि शरीयत में सदका कहा जाता है नेकी को, यानी इंसान ऐसा नेकी का काम करे जो काम के जारी रहे, सारी रहे, हमेशा चलता रहे। अगर एक बाप अपने बच्चे को कुरान सिखाता है, अपने घर के अफराद को कुरान की तालीम देता है, हदीस की तालीम देता है, ये ऐसी नेकी है कि जब तक बच्चा कुरान पढ़ता रहे, जब तक बच्चा हदीस पर अमल करता रहे, ये सदक़े जारिया है जो बाप के हक में सवाब लाता है, बाप के हक में बेहतर उम्मीद लाता है। ये बाकी रहने वाली नेकी है जिसके जरिए अल्लाह ताला कल क़ियामत के दिन बेहतर दर्जात इंसान को अता करे। और दूसरी चीज आपने क्या बताई? वइल्मिन युन्तफ़ऊ बिही, वइल्मिन युन्तफ़ऊ बिही, ऐसा इल्म, नफा बख्श इल्म अगर कोई किसी को सिखा दे। यकीनन मकतब में बच्चों को जो इल्म दिया जाता है, मदारिस में जो इल्म दिया जाता है, ये नफा बख्श इल्म है। दुनिया में जितने भी उलूम पाए जाते हैं, सारे उलूम में पहले दर्जे में अगर कोई इल्म है तो वह दीन का इल्म है, शरीयत का इल्म है, कुरान व हदीस का इल्म है। इस इल्म से बढ़कर, इस इल्म से बेहतर, नफा बख्श, फायदा मंद और कोई इल्म हो नहीं सकता। इंसान के हक में दुनिया और आखिरत में फायदा देने वाला इल्म हो नहीं सकता। यकीनन दुनिया में दीनी इल्म के अलावा भी बेशुमार उलूम नफा देने वाले हैं, फायदा मंद उलूम हैं, मगर उनका ताल्लुक दुनिया के हद तक है, उनका ताल्लुक दुनिया के हद तक है, उनका फ़ायदा दुनिया के हद तक है। लेकिन दीनी इल्म एक ऐसा इल्म है जो इंसान को दुनिया में भी फ़ायदा देता है और आखिरत में भी फ़ायदा अता करता है। और तीसरी चीज़ आपने क्या बताया? वलदिन सालिहिन यदउला, एक नेक औलाद जो अपने बच्चे के हक में, अपने माँ बाप के हक में दुआ करती है। ज़रा बताइए कि इन मकतब में पढ़ने वाले बच्चों से बढ़कर बेहतर माँ बाप के हक में दुआ करने का तरीका कौन सीख सकते, और कौन वो दुआ याद करेगा जो अपने माँ बाप के हक में दुआ कर सके? जैसा कि हमारे सामने दुआएं सुनाई गई, कुरान मजीद की दुआएं सुनाई गईं, जिसमें भी माँ बाप का जिक्र है, मगफिरत का जिक्र है। गोया के मकतब में जो तालीम दी जाती है, ये बाकिया तो सालिहात में है, बच्चों की तरबियत जो सही तौर पर की जाती है, ये बाकिया तो सालिहात में है, यानी ये नेकियां जो इंसान के लिए हमेशा रह जाती हैं, इंसान चले जाए मगर उसका सवाब बराबर इंसान को मिलता रहता है। मोहतरम हजरात, हम नौजवान हो गए हैं, उम्र के एक बड़े अरसे को हमने दुनिया में गुजार दिया है,
हमारे माँ बाप चले गए, रिश्तेदार चले गए, ज़रा हम अपने दिल पर हाथ रख कर सोचें, देखें क्या हमने अपने माँ बाप के हक में कितना दुआ किया। बल्कि आज हमारा हाल ये है कि अगर माँ बाप के हक में दुआ करने की बात आती है तो वहाँ सोचना पड़ता है कि दुआ करूँ तो क्या करूँ। उसका नतीजा क्या है मालूम है आपको? उसका नतीजा ये है कि आज इंसान दुआ करने को मामूली समझ लेता है। माँ बाप के नाम पर अगर खर्च करना हो तो बहुत सारे रुपये पैसे खर्च कर देता है, समझता है कि मैंने हक अदा कर दिया, माँ बाप के इंतकाल के बाद मैंने हक अदा कर दिया। लेकिन शरीयत ने तालीम दी, माँ बाप के इंतकाल के बाद, माँ बाप के गुजर जाने के बाद माँ बाप का हक अगर है तो सबसे ज़्यादा हक यही है कि उनके हक में दुआ की जाए, मगफिरत की दुआ की जाए। और यही दुआएं यहाँ मकतब में सिखाई जाती हैं, यही दुआएं यहाँ समझाई जाती हैं। और ये नेक औलाद अपने माँ बाप के हक में खैर की दुआ करती है, मगफिरत की दुआ करती है। मोहतरम हजरात, कभी कभी इंसान के जहन में ये तस्वूर आ सकता है, ख्याल आ सकता है कि आखिर जो बच्चे और बच्चियां यहाँ कुरानी आयात, दुआएं और अहादीस इन्होंने याद करके सुनाया है, इसका क्या फ़ायदा है याद करने का? अब याद करेंगे और भूल जाएंगे, इसका क्या फ़ायदा है? कभी लोग इस तरह के शोशे अपने जहनों में लाकर इसकी कदर व मंजिलत को गिरा देते हैं, इसकी अहमियत को गिरा देते हैं, दूसरों को भी आगे बढ़ने नहीं देते। ये बात याद रखें, जहाँ तक याद करने की बात है, खुद शरीयत ने इस बात की इजाज़त दी और हुक्म दिया और उसकी फजीलत बताई। और याद करने में शरीयत ने उम्र की कोई कैद नहीं रखी, बल्कि शरीयत ने कुरान को याद करने की तालीम दी, अहादीस को याद करने की तालीम दी। एक बच्ची ने आकर हमारे सामने 50 हदीसें सुनाया, कितनी बड़ी बात है 50 हदीसों को याद करना। और यकीनन वो बच्ची और उसके माँ बाप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस दुआ के मुस्तहिक हैं जिसमें आपने फरमाया نظر الله عمران سمع منا حديثا حتى يبلغه کہ اللہ تعالیٰ اس انسان کو اس آدمی کو ترو تازہ رکھے جس نے ہم سے حدیث کو سنا اور اسے یاد کیا یہاں تک کہ اسے پہنچایا یہاں تک کہ اسے دوسروں تک بتایا فرب مبلغ اوعى من سامع اور آپ نے کہا अगर आज मैं याद कर रहा हूं और दूसरों को सुना रहा हूं, हो सकता है कि मेरी जबान से सुनने वाला मुझसे भी ज्यादा अच्छा याद रख ले, मुझसे भी ज्यादा हदीस को अच्छे से याद रख ले। इसलिए तुम हदीसें याद करो और दूसरों को सुनाओ, बताओ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ दी उस इंसान के हक में, उस इंसान के हक में दुआ दी कि अल्लाह उसे तरोताज़ा रखे, खुशो खुर्रम रखे, जो हदीसों को याद करता है, हदीसों को सुनाता है दूसरों तक। और उसी कदर मोहतरम हजरात, शरीयत के नुसूस को याद करना एक ऐसी अजीम इबादत है कि खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मजीद के याद करने की अहमियत में बेशुमार हदीसें बयान किया है। और शरीयत ने कुरान मजीद को याद करने की तालीम भी दी है। मिसाल के तौर पर कहा गया शरीयत में, अगर कोई सूरे कहफ की इब्तदाई 10 आयतें याद कर लेता है तो दज्जाल के फितने से महफूज हो जाता है। अगर कोई आयतल कुर्सी याद कर ले और फ़र्ज नमाज के बाद पढ़ ले तो अगर फौरन वफात हो जाए तो उसके लिए जन्नत में दाखिल होने के लिए कोई चीज़ आड़े नहीं है। अगर कोई रात में सोते वक्त आयतल कुर्सी पढ़कर सोता है, शैतान के शर से महफूज हो जाता है। शरीयत में सूरह इखलास और सूरह मुवज़्ज़तैन को याद करके बार बार पढ़ने की तालीम दी गई है। यहाँ इस बात की अहमियत मालूम होती है कि शरीयत ने अहादीस को याद करने, कुरान मजीद को याद करने पर जोर दिया और कहा कि इसका फायदा इंसान को दुनिया में भी होगा और आखिरत में भी होगा। और जो लोग ये समझते हैं कि इस उम्र में हम याद करें तो हमें क्या मिलेगा, इसका जवाब मैं इब्ने उसैमीन
रहिमाहुल्लाह के जवाब से देना चाहता हूँ। इब्ने उसैमीन रहिमाहुल्लाह के सामने जब ये मसला आया तो उस वक्त उन्होंने कहा कि लोग ये समझते हैं कि इल्म सिर्फ ये है कुरान को समझा जाए हदीस को समझा जाए। इसमें कोई शक नहीं है कि कुरान को समझना और हदीस को समझना ये इल्म है, लेकिन सिर्फ समझना ही इल्म कहना सही नहीं है। क्यों? उन्होंने कहा वनहनु अलान बलगना मा बलगना वमा माना इल्ला मा हफ़ज़ हफ़िज़ना, कि आज हम जिस मर्तबे पर पहुँचे हैं, जो भी हमारा मर्तबा है, ये मर्तबा बचपन में हमने जो कुछ याद किया था इसी की वजह से। इब्ने उसैमीन रहिमहुल्लाह बहुत बड़े आलिम मुफ्ती सऊदी अरब के, अभी भी हर दुनिया भर में उनके फतवे चलते हैं। इंतकाल उनका हो गया, अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए, लेकिन फिर भी उनका इल्म आज सदक़े जारिया के तौर पर लोगों के दरमियान शामिल है। उन्होंने क्या बताया, अगरचे कि हमारा जो मर्तबा आज ये पहुंचा हुआ है, लेकिन कैसे हम पहुंचे? हम ये पहुंचे हैं तो बचपन में पहले हमने जो याद किया था उसी की बिना पर आज हम ये पहुंचे हैं। मोहतरम हजरात, हमारे सामने अभी मदरसे और मकातिब की अहमियत पर बात आई, तो उसमें से एक बात मैं कहना चाहता हूँ। अगर हम अहमियत के तौर पर बात करें कि मकतब की अहमियत ज़्यादा है कि मदरसे की अहमियत ज़्यादा है, मदरसे की अहमियत ज़्यादा है कि मकतब की अहमियत ज़्यादा है, अगर दोनों के दरमियान अगर मुवाजना करके हम बात करें तो यकीनन हम ये कह सकते हैं कि मकतब की अहमियत अपनी जगह पर साबित है और मदरसे की अहमियत अपनी जगह पर साबित है। दोनों की अलग अलग अहमियतें हैं, लेकिन एक नाहिए से अगर हम सोचें तो यकीनन मदरसे के मुकाबले में मकतब की अहमियत ही ज़्यादा है। वो नाहिया क्या है? वो नाहिया ये है, यहाँ पर आज 60 तालिबात व तलबा पढ़ रहे हैं, ज़रूरी नहीं है कि इन 60ों में से 60ों मुअल्लिमात बन जाएं, मदरसे में पढ़ने वाले हो जाएं या पूरे के पूरे आलिम हो जाएं, ज़रूरी नहीं है। इसमें इक्के दुक्के आलिमा बनेंगे, मगर बकिया सब दुनियावी तालीम हासिल करके दुनियावी काम में लगेंगे। ऐसे वक्त में मस्जिद में दाखिल होने की दुआ, मस्जिद से बाहर जाने की दुआ, घर में दाखिल होने की दुआ, बैतुल खला में दाखिल होने की दुआ, बाहर आने की दुआ, वजू के अहकाम व आदाब इंसान को कहाँ याद रहेंगे, कैसे याद रहेंगे? इसी मकतब में जो उन्होंने सीखा, जो उन्होंने पढ़ा, यही इल्म उनकी ज़िंदगी में काम आएगा, उनकी ज़िंदगी में काम आएगा। यकीनन इस मकतब की हर जगह पर अहमियत शामिल। मोहतरम हज़रात, ये गांव में अगर एक मकतब है तो मालदारों की जिम्मेदारी है कि वो मकातिब को आम करने की फ़िक्र करें। जैसा कि अभी हमारे सामने बात आई, हमारे पास स्कूलों की कदर व कीमत तो है लेकिन मकातिब की कदर व कीमत नहीं है, या मकातिब में पढ़ाने वालों की कदर व कीमत नहीं है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन मैं इसी कम कदर व कीमत का हवाला देकर आपसे कहना चाहता हूँ, ये कहना चाहता हूँ, जब यह बात तय है कि मकतब की कदर व कीमत नहीं है, पढ़ाने वालों की कदर व कीमत नहीं है, यानी कम रुपयों में कम खर्च में मकतब जब चल सकता है तो ज़रूरी है कि मालदार मकातिब को आम करें, कम खर्चों में एक से ज़ायद मकातिब को बढ़ाएं, बच्चों को तालीम दें और ये सोच लें कि मकतब की तालीम खुद के लिए सदक़े जारिया है, घर वालों के लिए सदक़े जारिया है। और यहाँ पर मैं ये बात अर्ज़ करना चाहता हूँ कि मैं यहाँ पर जो आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ, आज तो मदरसा था, छुट्टी रख कर आना पड़ा, लेकिन उसकी वजह बस आपकी मोहब्बत और जो यूनुस हिमायती हफ़िज़हुल्लाह जो आपके सामने हैं, ये शागिर्द हैं, तो बस उनकी मोहब्बत में यहाँ हाज़िर होना पड़ा। यकीनन जब एक बच्चा तरक्की करता है तो उसे देखकर बाप को खुशी महसूस होती है, यही बात मेरे लिए भी है। एक शागिर्द जब मेहनत करके कौम की इस्लाह, गांव की इस्लाह की खातिर हर तरह की परेशानियों को झेल कर, संभल कर, इस्तेकामत के साथ रहकर जब कौम को आगे लेकर चलता है तो एक उस्ताद के लिए उससे बड़ी खुशी की बात और कोई नहीं है। यकीनन मुझे यहाँ आने के बाद बहुत खुशी महसूस हुई, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इत्मीनान भी हुआ। यहाँ आने से पहले यही सोच कर आया था, अगर अच्छाई दिखे तो हम मुबारकबाद देंगे, अगर कुछ ख़राबी दिखे तो उसकी इसलाह कर देंगे। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर सारी चीज़ें अच्छाई थी और तलबा ने, तालिबात ने,
अपने पूरे हक को अदा किया, जो कुछ उन्होंने सीखा था पढ़ा था हमारे सामने पेश किया। हम ऐसे वक्त में अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जो बच्चे इस मकतब में पढ़ रहे हैं, अल्लाह ताला इनके दीन की हिफाजत फरमाएं, अल्लाह ताला जो कुछ इन्होंने सीखा है मरते दम तक उसे बाकी रखते हुए उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाएं। अल्लाह ताला जो मकतब मस्जिद में चलाया जा रहा है, जब तक मस्जिद बाकी रहे अल्लाह ताला उस मकतब को बाकी रखने की तौफीक अता फरमाएं। अल्लाह ताला जिम्मेदारान मस्जिद, जिम्मेदारान जमीयत को बच्चों की तरबियत, बच्चों की तालीम की फ़िक्र करने की तौफीक अता फरमाए। मैं ऐसे वक्त में इस मस्जिद के इमाम, मकतब के उस्ताद यूनुस हिमायती हफिज़हुल्लाह के हक़ में दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला शेख़ मोहतरम के इल्म में इजाफ़ा फरमाए, अल्लाह ताला शेख़ मोहतरम की ज़िंदगी में बरकत अता फ़रमाए, अल्लाह ताला शेख़ मोहतरम को आल औलाद से भरपूर नेमतों से नवाज दे, अल्लाह ताला उन्हें इस्तेक़ामत के साथ दीन की खिदमत अंजाम देने की तौफीक अता फ़रमाए। मोहतरम हज़रात, जहाँ तलबा ने अपने मेहनत का मुजाहरा किया, यकीनन इसके पीछे उस्ताद का बड़ा हाथ रहता है, उस्ताद की बड़ी मेहनत शामिल रहती है। अगर एक तालिबा पूरे 50 हदीसें सुनाती है तो यकीनन उसमें उस्ताद की बड़ी मेहनत है कि उस्ताद ने उसे हर दिन सुना, हर बार सुना, गलतियों की इसलाह की और उसके पीछे अपना वक्त लगा दिया। उस्ताद भी बड़े ही काबिले मुबारकबाद हैं। मैं ज़िम्मेदारान जमात और जमीयत से भी गुजारिश करता हूँ कि आप लोग जो मकतब चल रहा है इसे और अच्छा बनाने, बेहतर बनाने की फ़िक्र करें। ये बात याद रखें, यकीनन ये बेहतर सदक़े जारिया है, इससे बेहतर सदक़े जारिया और कोई नहीं हो सकता। अल्लाह ताला हम तमाम को कहने से ज़्यादा, सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाहु अहसनुल जज़ा। सामईन इकराम, आपने उस्ताद मोहतरम फजीलतुल शेख अमीन उमरी मदनी हाफिज़हुल्लाह से सदारती खिताब समाअत फरमा रहे थे। इसके अंदर शेख मौसूफ़ ने बहुत सारे जो है अपनी बातों में हम लोगों को मशवरों से भी जो है नवाज रहे थे। इंशाअल्लाह ताला हम उम्मीद करते हैं और ज़िम्मेदारों से भी जो है हम उम्मीद दिलाते हैं कि इंशाअल्लाह ताला इन मशवरों पर जो है अमल करने की कोशिश करें। तो अब बात रह गई है कि इंशाअल्लाह ताला इसके बाद जो है कलमा तशक्कुर अदा किया जाएगा, आए हुए उलमा इकराम का जो है शुक्रिया अदा किया जाएगा मेहमानों का। उसके बाद इंशाअल्लाह ताला जो है तकसीम असनाद और इनामात जो है का उनका ऐलान किया जाएगा। उससे पहले हमारे मदरसे के अंदर जो तालीम हुई है उन लोगों के लिए जो है मुख्तसर सी मेरी जो है नसीहत है, उन बच्चों के लिए मुख्तसर सी। मैंने जो है सोचा था कि जो है इन पर तफसीली बहस करूँ कि जो है बच्चों के लिए नसीहत करूँ, लेकिन वक्त ना रहने की सूरत में मुख्तसरन अंदाज में मैं अपने जो है तलबा और तालिबात से जो है नसीहत करना चाहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाता है अल्लम अल इंसान मा लम यालम, जिसने इंसान को वो सिखाया जिसने वो नहीं जानता था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को वो सिखाया जिसने वो नहीं जानता था। ये अल्लाह ताला इसी इल्म की बदौलत इंसान के दर्जात को बुलंद करता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इल्म की बदौलत जो है इंसान के दर्जात को बुलंद करता है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, हुसूल इल्म के लिए निकलने के लिए फजीलत के बारे में बहुत सारी अहादीस के अंदर जो है इसकी फजीलतें आई हैं। उनमें से सिर्फ एक हदीस समाअत फरमा लीजिए, एक हदीस सुन लीजिए। रावी हदीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान फरमाते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो ऐसे रास्ते पर चलता है जो इल्म दीन की तलाश में निकलता है, इल्म दीन के रास्ते पर निकलता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बच्चों के लिए, ऐसे इंसान के लिए, ऐसे आदमी के लिए जन्नत का रास्ता आसान कर देता है, जन्नत पर जाना और जन्नत के रास्तों को आसान कर देता है। लिहाजा इससे बड़ी और क्या बात होनी है कि हमारे लिए जो है जन्नत में जाना आसान बन जाएगा। और इसी तरीके से मेरे भाइयों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तलबुल इल्मी फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिम, के दिन इल्म का हासिल करना हर मुसलमान पर फ़र्ज है। और इसी तरीके से आपने जो इल्म हासिल कर लिए हैं, इल्म जो है इस इल्म को खर्च करो, इल्म की ज़कात अदा करो, क्योंकि इल्म देने से बढ़ता है। जो आपने इल्म हासिल किया है, अहदीस को सीखा है, दुआओं को सीखा है, सीरत को सीखा है, अकीदे को सीखा है, जो भी तालीम आपने इस मदरसे से ली है इसकी ज़कात अदा करो। इस ज़कात से मुराद हक बयान करो, लोगों के सामने हक जो है गुई करो। आप इसके साथ साथ में अपने घरों के अंदर भी, अपने रिश्तेदारों के अंदर भी, अपने दोस्तों अहबाब में भी जो है इन दुआओं को, इन इल्मों को जो है, इन इल्म की ज़कात को अदा करने की कोशिश करो। और इसी तरीके से खलील इब्न अहमद का मकौला है, किताबों से ज़्यादा अपने सीने का इल्म
का जो है मुज़ाकिरा किया करो, क्योंकि जो है यहाँ पर अपने जो इल्म सीखा है इससे कहीं ज़्यादा अपने सीने का जो है मुज़ाकिरा ज़रूरी है। इसी तरीके से अली रज़ियल्लाहु अन्हु का मकोला है कि इल्म सीखो, इल्म सीखो, जब तुमने इल्म सीख चुको तो इसका वज़न भी बर्दाश्त करो, तुम्हारे अंदर इसकी वज़न भी आनी चाहिए कि इसकी बर्दाश्त भी आनी चाहिए। यानी मजाक और खेल कूद, इल्म जो है इल्म जैसे इल्म को हासिल ना, इल्म हासिल करने के बाद मजाक में खेल कूद में इसके अंदर ना मिलाओ, क्योंकि जो है इससे दिल नफरत करने लगे, दिल इससे नफरत करने लगे। और फरमाया इल्म हासिल करो मगर अक्ल वक़ार के जेवर से आरास्ता रहो, और उस्ताद और शागिर्दों के साथ खाकसार रहो, जब्बार आलिम ना बनो, जब्बार आलिम ना बनो, और इसी तरीके से तुम्हारे बातिल तुम्हारे हक को बर्बाद कर डाले। आदमी आलिम पैदा नहीं होता, आदमी आलिम पैदा नहीं होता, इल्म सीख करके आलिम बनता है। इब्ने शबीब का मकौला है, तबीयत तरबियत से बनती है और इल्म तलाश से मिलता है। आप लोगों को चाहिए कि ये थोड़ा इल्म हासिल कर ले के 50 हदीसें जो है तालीम हासिल ले करके, यहाँ दुआएं चंद दुआएं सीख करके, या सीरतुल नबी पर चंद जो है सवालात पढ़ करके, ये इसी पर इक्तफा ना करना, क्योंकि मजीद इल्म पर आप जो है काविश करो, मजीद इल्म की जो है तलाश में निकलो, क्योंकि जो है जो इंसान जितनी जो है इल्म हासिल है ये दुनिया के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दो हरीस जिसकी हरीस कभी खत्म नहीं होती, एक इल्म का हरीस जिसकी जो है कभी हरीस खत्म नहीं होती, एक माल का हरीस उसको जो है कितना भी माल दिया जाए वो माल की हरीस में लगा जाता है। और आखिरी मेरी नसीहत तलबा के लिए और तालिबात के लिए जो है, जो आपने याद किया है, जो आपने पढ़ा है, इसकी निगहदाश्त करो, इसको याद रखो, बारहा आपकी ज़िंदगी के अंदर इसको पढ़ते रहो, वक्तन फ़ौक्तन इल्म के निगहदाश्त किया करो, क्योंकि निगरानी ना करना, इसकी देखभाल ना करना, इस पर अमल ना करना, इसको ना पढ़ना, इल्म जो है इल्म को ज़ाया करने के बराबर है, इल्म को ज़ाया करने के बराबर है। यहाँ पर इल्म ज़ाया होने की निशानी है, क्योंकि जो है ख्वाह कुछ जो है जो कुछ भी हो आपने जो तालीम हासिल की है इसकी निगहदाश्त करो। इसी तरीके से अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यकीनन हाफिज़ कुरान की मिसाल बंधे हुए ऊँट की जो है मिसाल दी है, जब तक जो है ऊँट की नकीर आपके हाथ में रहेगी, जो है कुरान जो है ये ऊँट आपके हाथ में रहेगा। और कुरान की भी मिसाल ऐसी है, जब तक आपने जो है इस पर जो है अमल करना याद करोगे आपके हाथ में रहेगा, उस वक्त तक जो है ये भी आपके जो है पास याद रहेगा। लिहाजा हम लोगों को चाहिए कि जो भी अजीज़ तलबा और तालिबात जो चीज़ आपने सीखी है इसको जो है निगहदाश्त की जो है ज़िम्मेदारी लीजिए। अल्लाह से हम दुआ करते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो हमने तलबा के अंदर जो है और हमारे पास जो इल्म है इसकी निगहदाश्त करने की तौफीक इनायत फरमाए। और आखिर में जो है कलमे तशक्कुर अदा करने के लिए फजलत शेख अब्दुर्रहमान जामाई हफिज़ुल्लाह को दावत देता हूँ, वह आकर के जो है कलमे तशक्कुर अदा करें, और इसके बाद तकसीम इनामात और असनाद जो है उसका ऐलान किया जाएगा। السلام عليكم ورحمه الله وبركاته قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد فرقان الامين لئن شكرتم لازيدنكم قال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الناس ولم يشكر الله। حضرین اکرام اکثر هدیه تشکر مجلس کے اختتام پر پیش کیا جاتا ہے, اس سے پہلے ہم نے دیکھا ہے کہ جب هدیه تشکر پیش کیا جاتا ہے اس وقت مجلس उलमा से पहले अवाम हलचल मचा देती है। इस वजह से हमने मजलिस का एक अहम पहलू, मजलिस के एक अहम झलक यानी इनामात को आखिर में रख के हदीयत और शुक्र पेश करने की कोशिश और इजाज़त हमने चाही है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का बे इंतहा फजल एहसान है कि उसकी तौफीक उसके फजल व इनायत के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम तमाम को यहाँ बैठ कर मस्जिद इब्राहिम में बैठ कर किताब और सुन्नत की बातें सुनने और सुनाने का मौका फराहम किया। सानिया मैं उस्ताद मोहतरम सदर इजलास फजलत शेख हाफिज़ अमीन उमरी मदनी हाफिज़ुल्लाह का तह दिल से मशकूर और ममनून हूँ, जिन्होंने अपनी मसरूफियात को बालाए ताक रखकर हमारी मदद फरमाई और हमारे इस नेक काम में हमारा तआवुन फरमाया। बादहु इस बज़्म सईद के खुसूसी मुकर्रर फजलत शेख ज़बीउल्लाह जामई और अहतार रहमान साहब जामई हाफिज़ुल्लाह का तहे दिल से मशकूर और ममनून हूँ कि इन्होंने भी अपनी मसरूफियात को बालाए ताक रखकर हमारे प्रोग्राम को कामयाब बनाने में हमारी मदद फरमाई। हाज़रीन इकराम इस मौके पर बड़ी नाइंसाफ़ी होगी कि अगर मैं उनका शुक्रिया अदा ना करूँ जिन्होंने हकम की हैसियत से हमारे साथी फजलत शेख अब्दुस समद हिमायती जामई हाफिज़ुल्लाह ने हमारे साथ बाकायदा दो दिन रहकर
हकम यानी नंबरात देने के लिए हमारे साथ रहे, मैं तहे दिल से उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ और साथ साथ तमाम अहबाब जमात का भी शुक्रिया अदा करता हूँ और ख्वातीन इस्लाम का भी शुक्रिया अदा करता हूँ और शेख यूनुस जो इस मस्जिद के इमाम ख़तीब हैं उनकी जानिब से मैं तमाम आए हुए उलमा इकराम और सामीन व सामियात का भी मैं तहे दिल से मशकूर ममनून हूँ। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।